अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। वेलकम बैक टू जेबी प्लम्बिंग। सर जी दोस्तों, हमारे पास आज ये एक वॉल शावर की कंप्लेन आई है। ये इसके अंदर से पानी नहीं निकल रहा बाहर। तो अभी हमने इसको खोला है तो इसके अंदर ये आप देख सकते हैं कचरा, बिल्कुल फुल कचरा है। इसके लीवर में भी कचरा है। ये जो इसका लीवर सेट है कॉटेज है इसकी, इसमें भी कचरा है। अभी हमने इसकी क्लीनिंग करनी है और इसको बिल्कुल साफ़ करके दोबारा से नए सिरे से हमने इसको पैक करना है। अभी इसको हमने खोला हुआ है, ये शायद आपको नज़र भी आ रहा होगा। इसके अंदर काफ़ी कचरा है, काफ़ी इस किस्म का स्केल वगैरह भरा हुआ है इसमें। तो अभी हम इसकी सर्विस कर रहे हैं और दोबारा इसको इंशाल्लाह पैक करते हैं। तो दोस्तों, ये था मेरा एक छोटा सा काम आज का। अभी मैंने इसको दोबारा से पैक कर दिया है और अभी मैं इसको पानी से टेस्ट भी करूँगा और मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह ये बेहतर प्रॉपर तरीके से काम करेगा, बिल्कुल पहले की तरह। इस तरह एक फ्रेश वॉल शावर काम करता है प्रेशर के हिसाब से। और अभी इसमें इंशाल्लाह किसी किस्म का कोई भी मसला नहीं है। तो ये मेरा आज का एक छोटा सा काम था। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।